देखो, जापान में लोग जली हुई लकड़ी से घर क्यों बनाते हैं? दोस्तों, असल में ये एक खास तकनीक है जिसे शुसुगी बान कहा जाता है, जिसमें लकड़ी को जानबूझकर जलाया जाता है, लेकिन एक नियंत्रित तरीके से। सबसे पहले लकड़ी के 3 बोर्ड्स को त्रिकोण के आकार में खड़ा किया जाता है, जिससे ये एक चिमनी जैसी बन जाती है। उसके बाद इसे जलाया जाता है ताकि अंदर की सतह कार्बन से कोट हो जाए। जब लकड़ी की सतह पूरी तरह से जल जाती है तो उस पर पानी डालकर उसे ठंडा किया जाता है। फिर उस पर ब्रश चलाकर राख हटा दी जाती है और आखिर में उस पर लगाया जाता है एक खास तेल, जिससे ये लकड़ी न तो जल्दी सड़ती है, न ही उसमें कीड़े लगते हैं और आग भी दोबारा आसानी से नहीं पकड़ती।